बिसमीम व शाफ़ी तैयब तयब गज़ाए के अमराज से महफूद रहने का लाजवाल असूल ज़बानों की अरबी में जब किसी से हाल पूछना हो तो कहते हैं कैफा का, का कैसे है कैफ हालों का आपका हाल कैसा है जवाब देने वाला अमूमन कहता है अना तयब मैं तंदरुस्त हूँ आज कल किस हाल हकीकी तौर पर तैयब है जो तयब के मैार पर पूरा उतरता हो पुराने वक्तों में हमारे अबाव अजदाद की झा तैयब यानी कुदरती और सादा थी तो इनका हाल भी वाकई तैयब होता था हम में से बहुतों ने बुज़ुर्गों से सुना होगा कि उम्र भर इनकी कभी आँख नहीं दुखी बुखार नहीं हुआ वगैरह वगैरह मगर आजकल आम बीमारियों का तो जिक्र ही किया शुगर हाई ब्लड प्रेशर और कैंसर जैसे मोजी मर्ज़ मुंह खोले बैठे हैं और इंसानियत को हड़प करने की ताक में है आखिर ऐसा क्यों है और हर किस्म के अमराज से बचने के मौसर रसूल कौन से हैं अल्लाह ताली कुर करी में फरमाता है कुलू मिनत तयबात मार दकनाकुम जो कुछ हमने तुम्हें दिया है इसमें से तयबात यानी पकीजा अशिया का हो हलाल और तयब के इस्तेमाल से इंसानी जिसम दुखों से पाक जिंदगी गुजारता है ऐसी गज़ाओं का असर न सिर्फ इंसान के जिसम बल्कि रूह और अखलाक पर भी बहुत गहरा होता है ऐसी धजाएँ जो अपनी कुदरती हालत में खुद जायका होती हैं और हमें खाने की तरफ रगबत दिलाती हैं वही तय ग़ाएँ हैं जो जो हज़म और कुत बख्शती हैं वो गज़ाएँ जिनको हम पका कर धुआँ लगा कर मिसाला लगा कर नमक लगा कर सिरका या बे नमक में डालकर तैयार करते हैं कम काबिल हजम और कम कुत देती हैं तो ये बात यानी पकीदा अशिया में इंसान जो जो अपनी मर्ज़ी से तब्दीलियाँ करता चला जाता है वो मकाम तैयब से इसी क़दर दूर हटती चली जाती हैं और दूर हटती चली जाती हैं और इनमें हफादीत का पहलू कम और मजारत का पहलू ज़्यादा नुमाया होता चला जाता है मिसाल के तौर पर बिलाचने आटे की ताज़ा खुश्क रोटी या दलिया एक दया है लेकिन मैदा से बनी हुई रोटी नस्बता मकाम तैयब से दूर और इसी नस्बत से तले हुए नान और समोसे पराठे और भी ज़्यादा दूर या अलफात दीगर ज़्यादा ज़र रसाँ होंगे इसी तरह बिस्किट्स केक डबल रोटी और करीम रोल की ज़रूरत जर्रसानी भी मुक़ाम तैयब से दूरी की नस्बत से होगी ऐसे ही ताज़ा गन्ने का इस्तेमाल तैयब होगा जबकि गुड़ शक्कर चीनी और चीनी से बनी हुई मिठाइयाँ व मशरूबा इस कदर मुक़ाम तैयब से दूर होते जाएंगे उसी कदर सेहत के लिए भी ज़र रस्ां होते चले जाएँगे ताज़ा फलों का इस्तेमाल ज़्यादा तय सेहत बख्श होगा जबकि इनके जूसेज जो मुख्तु शक्लों में नज़र आते हैं वह चंद फ़ायदों के बावजूद मुज़िर ज़्यादा होंगे ब और गैर गैरत गजाओं में बज़ाहिर बहुत कम फर्क नज़र आता है और का तमीज़ मुश्किल हो जाती है दरअसल गैर गैरत्यब गओं का असर बहुत देर से ज़ाहिर होता है इसीलिए हम गैर गैरतब गों के इस्तेमाल में हमेशा गफ़लत बरतते हैं वो गजाएँ जो मकाम तय हालत सर वाजगी से बहुत दूर हैं बल्कि बासी हैं और आज बसरत मुश्मल हैं इनके नुकसान भी अनगिनत हैं वो ये हैं डब्बल रोटी बंद बिस्किट केक गैस मिले और खारे मशरूबात पैक शुदा जूस पैक शुदा दूध और सब्ज़ियाँ मैदा की बनी हुई अशिया मिठाइयाँ वगैरह वाजह रहे कि सिर्फ सादा ताजा पानी ही तैयब मशरूब है हमारा जिसम जो खुलिया से मिलकर बना है इसे तैयब गज़ा के अलावा तैयब यानी पकीजा हवा की भी ज़रूरत होती है गैरतब हवा मसलन तम्बाकू नोशी का कारखानों का कारखानों की चिमनियाँ और गाड़ियों का धुआं जहरीली सनती गैसें गंदे नालों के जहरीले जहरीले बघारात और गर्दो गुबार के धुएँ से हमारे इंसाम में हर रोज़ जहरीले मादों का इजाफ़ा होता जाता है गैरतब ग और गैरतब हवा से हमारे जिसम में गैरतब खून पैदा होता है और हमारे जिसम का हर खुलिया गैरत्यब माहौल में रहने के सबब कमज़ोर हो जाता है इसमें बीमारियों के ख़िलाफ़ कुवत मुदाफत कम हो जाती है इसी तरह निज़ाम निज़ाम में गैरतब गों के बाश गैर मुतवाजन हो जाती हैं और निज़ाम हज़म दिन ब दिन बिगड़ता चला जाता है जबकि हमें चंदा इसका अजराक व एहसास नहीं होता इसी तरह वो जो तो जिसम के लिए इंतहाई मुफीद काम बजा लाते हैं गैरत्यब ग और हवा हो गैरमतवाजन हो जाते हैं जिसम के लिए इंतहाई मुफीद काम बजा लाने वाले बजा लाते हैं गैरत्यब ग और हवा के सबब गैर मुतवाजन हो जाते हैं इस तरह हमारा एक बैरूनी माहौल है इसी तरह एक अंदरूनी माहौल भी है इसमें हमारे जिसम का हर खुलिया रह रहा है गैरत्यब ग और हवा हमारे जिसम का का अंदरूनी माहौल हालत तोज़न से दूर हट जाता है और जिसम बेशमार किस्म के पेचीदा में मुबला हो जाता है किसी का एक किसी का ये मकूला कितना अच्छा है कि गैरतियब गज़ा से गैरतब यानी बीमार खून पैदा होता है जब बीमार खून अदाये बदन की अब करता है तो इसके नतीजे में बीमारियां पैदा होती हैं ये बात और भी ख़तरनाक है कि हम गैरतबा के इस्तेमाल के इस कदर आदि हो चुके हैं कि गैरतय गाएँ हमें तयब लगने लगी हैं कोई भी शख्स अपनी सेहत का मैार जाँचने के लिए ये देखे वो तयब के इस्तेमाल से किस कदर दूर है आखिरकार वो इस नतीजे पर पहुँचेगा कि जिस कदर व तयबात तो से दूर होगा इसी कदर हकीक़ी सेहत से भी दूर होगा गैर गैरतियब तो गजा से निज़ाम अखराज फजलात भी बेहद मुतासर होता है अंतड़ियाँ गुर्दे जल्द फेफड़े अपने फ़ाल कमा को उदा नहीं कर सकते जिससे इंसान का अंदरूनी माहौल गैरतियब हो जाता है ताहम ये बात भी जरूरी है कि तयब के इस्तेमाल में भी इतराफ से बचा जाए गैरत्यब गों के तरह गैर गैरतब दवाओं का असर भी इंसानी जिसम पर इंतहाई साबित हो रहा है गैर गैरतब दवाएं भी वही हैं जो अपनी कुदरती हालत तरोताजगी से, से हटकर हैं ताज़ा तरीन तबीक तहकीक से यही साबित हुआ है कि बाद ऐसी जड़ी बूटियाँ जो अपनी असल हालत में हजारों साल से मुसामल थी जब इन्हीं के अल्किड इस्तेमाल किए गए इन्हीं के जवाहर या अल्किड इस्तेमाल किए गए तो इनके जज्वी फ़वाद में बेहद तेज़ी आ गई लेकिन नुकसान हाथ दर्जा बढ़ गए मस्ल पोस्त और फियून के मुकाबल पर अगर मौरफीन और हीरोइन के नेकबाद असरा का मुजन करें तो यही सूरत खुल कर सामने आती है इंसान के लिए कुदरती गजा ताज़ा हवा ताज़ा फल हमेवा जत सब्ज़ियाँ मगल्ला दूध साफ सुथरा पानी तो बात है। इंसान इन चीज़ों में जो जो अपनी मर्जी से तगरतबद करता जाता है और तकल्लफ़ और तसन्न को जगह देता है इन गज़ाओं को अपनी तयब हालत से दूर हटाता जाता है और इसी नस्बत से इनकी फादियत में कमी आती जाती है और मजरत बढ़ती जाती है सब्जियों की फादियत मेवाजात और फलों के बराबर ही है मगर हम जिन पे चीज़ा अवामिल से गुजरते हैं इनको गुजारते हैं इनकी फादियत को काम कर देते हैं अगर फल सब्ज़ियाँ और दूसरी धजाएँ तरह तरह के रद्दबदल करने के बगैर इस्तेमाल किए जाएँ तो हम सेहतमंद रह सकते हैं तयब गजार शख्स की उम्र जिन्स, मिजाज तबीयत पेशा खिता माहौल और मौसम के लिहाज से मुख्तलिफ होगी मसला एक नौजायदा बच्चे के लिए इसकी माँ का दूध ही सबसे ज्यादा तयब है बाद लोगों को एक चीज फितरी तौर पर पसंद होती है इस सूरत में इसके लिए वो चीज़ तयब ना रहेगी जो उसको पसंद नहीं है एक मजदूर पेशा आदमी जो सारा दिन मेहनत करता है एक पा मक्खन भी अगर खा ले तो इसके लिए तयब होगा मगर एक दफ्तर के क्लर्क के लिए थोड़ा सा मक्खन भी तैयब ना होगा सर्द इलाकों में मुहर ज तयब के करीब होंगी मगर गर्म इलाकों में तयब के मकाम से दूर इसी तरह एक ही इलाके में सर्दी और गर्मी के मौसम में मुख्तल गजाएँ तयब के मकाम के करीब होंगी तयब ज़िंदगी गुजारने के लिए यह भी मदर्ज अवला ज़रूरी है कि उसाद से जिंदा ताल्लुक़ क़ायम किया जाए जिसे अल्लाह तआला कहते हैं नींद इसके बरगुज़ीदा आखरी व नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात तैयबा को मशल राह बनाया जाए वगरना मौजूदा दौर के माशी माशरती समाजी सकाफती तहजीबी तमदनी और नफसियाती मसाइल ऐसे हैं कि खुदा से दूर एक इंसान जो सब्र और कनात जैसे अखलाक़े मोहम्मदी अलैहि वसल्लम से आ रही है कोई बीज नहीं कि अनुवाकसाम के दहनी और जिसमानी आबारत में मुबला हो जाए